हाय गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग्स एंड आज जो मैं चीज़ें शेयर करने वाली हूँ वो आपको बहुत बहुत अच्छी लगने वाली है बिकॉज़ आज मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी लिविंग रूट ब्रिज और बैलेंसिंग रॉक का। बोथ ऑफ देम आर नेचर्स वंडर। ये दो एक्सपीरियंसेस आपको बहुत अच्छे लगने वाले हैं। दोनों ही एक नेचर के अंदर हैं और इस दोनों चीज़ों को देख के आपको लगेगा कि हम लोग एक कंक्रीट के जंगल में ज़िंदगी शायद गुजारते हैं, पर ये चीज़ें देख के आपको बहुत खुशी मिलने वाली है एंड अ एडवेंचर फॉर अ लाइफ टाइम। एन्जॉय।